अभी बज रहे थे शाम के 5 और सबको मुझे ना एकदम ज़बरदस्ती उठा दिए ये फ्रिज साफ़ करने के लिए। तो फिर क्या था, मैंने भी सोचा कि जब सबको इतना रिक्वेस्ट कर रहे हैं फ्रिज साफ़ करने के लिए, तो मैं भी सब पे थोड़ा सा दया दिखा करके मैं ना फ्रिज साफ़ करने लगी। अब आपको लग रहा होगा ये फ्रिज और इसका डोर एकदम अलग अलग क्यों है, क्या ये नए जनरेशन का कोई फ्रिज है? तो भाई ऐसा कोई बात नहीं है। एक्चुअली हमारा फ्रिज का डोर ना अलग हो चुका है। हमने मैकेनिक को बुलाया था लेकिन वो आए नहीं। वो कहते हैं ना कि जिस टाइम जिसका दिन पुरता है वो उसी टाइम ठीक होता है। तो भाई इसका जब भी दिन पुरेगा तो ये ठीक हो जाएगा। फिलहाल तो मेरा फ्रिज एकदम टकाटक है और मैंने इसे चकाचक साफ भी कर दिया। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नहीं हो तो लाइक से सब्सक्राइब। ओके बाय।